मच्छी हवेली में जा, इतनी बड़ी हवेली है। हाँ पूरी आ रहा है, चल चल अनुष्का, हम जुड़वा के अंदर आ रही हो। चल तू भी आ जा, थोड़ा कम ही कर लेते हैं, जुड़वा के आ जाइए हो। हेलो गाइस, हवेली में ये देखिए, होंगे दिखाते हैं। यहाँ पे सब लोग लैट्रिन करा करते थे वहाँ पे। बच्चे बड़े लोग तो कहीं करते थे, तो खेतों में लाते थे। छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, अगर वो उनको आए तो वहीं पे कर लेते थे। ये देखिए गाइस, ये देखिए एक तरह की हवेली है। और देखिए यहाँ पे सब कुछ टूटा फूटा है। गाइस हम हवेली में आए हैं, देखिए हम पहली बार हवेली में आए हैं, पहली बार आए हवेली में। ये इसमें मतलब लोग रहा करते थे। अब यहाँ पे 1 साल से कोई नहीं रहता। अरे यहाँ पे ये देखिए मम्मी, इसमें एक खासियत चीज है वहाँ पे भी। मम्मा इसमें एक खासियत है, वो जो शीशा लगा था अभी भी जुड़ा है वहाँ पे। ये देखो, जूम नहीं करना है, सब बस्ता पड़ा हुआ है। मम्मा अंडरग्राउंड की फोटो करे, वीडियो बना। ये देखिए कितना खतरनाक है, बताइए इसको गाइस, भूत आते हैं। इतने इधर मोटे मोटे खंबे हैं। ये देखो यहाँ पे लाइट जला ले। सीढ़ियां बनी है। ये बेसमेंट में क्या रखा जाता है? गोया खा के तो सोने के मल्ले लगू पाए पापा जान दी में ये देखिए ये बेसमेंट है। ऐसे कर ले। हां ये मत करना, ठीक है। सोने के एक ही कमरा है, कौन बोला था ज्यादा कमरा। चल उसके अंदर भी सीढ़ियां बन रही हैं। नीचे कोई नहीं जाता इसमें, चली जात नहीं। देखो उसके अंदर भी टट्टर कांगा जा खले गए। हां वही देखो उसके अंदर भी सीढ़ियां, उसके अंदर भी एक कमरा उधर की साइड। देख क्या देखो उसके अंदर भी कमरा है। देख क्या मैं देख रहा हूं। और सामने सामने लड़की तो मत दीजिए, सामने तुम रंजो वाले को क्या मैं लेके जाऊंगा? मार देंगे यहाँ। आप भी मत जाओ ना, जो हम लोग नहीं जा रहे तो। नबी मार देंगे कल। कोई मत जाना, जाना दिखाओ तो। हमने भी नहीं खुद देखा। तुम्हें कोई क्या तुम उस दिन चले जाते हैं। नहीं दूर पार करी बात लेकर आए हम ही। कसम लग रहा पहले धुती आ रही मेरी लगू दीवार है जो बताता है पीछे के बाद है जावी की फोड़ डालो पूरा। फिर अगर जिम तो फिर ऊपर से फोटो बताओ बिना के दे तो फोटो चलिए आजा। मेरा टकरा रहा है सर। आप आ रहे ही नहीं लोग। और तो क्या करें, जाके नीचे भी ये फोटो बनाए। हां हां वो लेकिन कुछ भी नहीं है वहां, देखा था जी पहले यहाँ टट्टर लग रहा है, बागल निकाल ले गए। कोई ले जावे जाना ले करी अच्छा ले गए कोई इतना ट्रैक्टर क्या होता है? ट्रैक्टर जो जाता है अरे वाह, सुबह देखिए यहाँ पे वीडियो बना रहा है। जी बेरा हम रिलैक्स वहां पे देखो कितनी बड़ी खिड़की है। इसमें अभी रही हो नहीं हो अभी। नहीं देखो वो की वीडियो बनी हुई है छोटी सी, जो पहले जमाने में ये महल से कम नहीं होगा, यहाँ पे कोई अकेला परिवार रहे ना। दीवार से जोड़ते कभी टूट ही नहीं सकती। ये अलमारी है, ये अभी भी वैसे ही है, दीवार में ही बना दी है। काट के बना रखे हैं। जो वाले कमरा जी तो कड़ा हुआ कवर है जादू ही तारो भाई सावती लग रहा है जादू ही। इसी को कल बाबू भैया खोल रहे थे, कोई करके लो ना फिर ये हमारी ताई लगा दी थी कि सामने ताई तारी ने कोई चुराना ले जाएगा तू ये इसमें मंत्र से बंधा हुआ कमरा है। ये चलो हम बताएं, ये मंत्रों से बंधा हुआ कमरा है, इसके अंदर नहीं जाना लगे। मेरे मुंह की तरफ लगाई नहीं। क्या बताओ? जामे को वो लगाएंगे बस मतलब इस घर की साफ सफाई हो रही है यहाँ पे, मतलब है ही कुछ ऐसा ही है। कुछ भी नहीं है, झूठ बोल रहा है। खेत है ये लोग। देखो ये किचन है, ये किचन है, किचन है। आज कल का चूल्हा भी होगा। 1857 की बनी हुई। उस वाले जीने से चलो, वाला जीना अच्छा है। वहाँ से जीने से चलो, उस वाले से चलो, टूट जाएंगे। चलिए गाइस, आज हम लोग आपको इतनी बड़ी चीज राजमहल लग रहा है ना, पत्थर काट के बनाया गया है। वीडियो बनाने में तब देख के आई हूँ यहाँ पे, नेक थोड़ी देर के लिए आई हूँ, मोगली के जन्मदिन पे नाम पे आयो, सॉरी नाम पे देख के आई। ये गिर गई है मम्मा।
भगवान कैसी चिड़ी है। अब तुम क्यों एकदम से आगे आगे आई जा रही हो? ओले ओले चलिए, तुम पीछे रहो सब लोग। ठीक जी तुम बताइए बताइए कैसे जा रही ए खाई जाइयो अरे खड़ी क्यों हो रही हो? चलो ज्यादा वजन नहीं रखना। धीरे धीरे चलना। अरे वाह, अभी ले रही थी हाँ वीडियो बना रहे मम्मी दे बंसी कितनी मस्त बाबा मैम इधर भीतर मत जाओ जरा छत्ते टूटे ये तो जानते नहीं हो। मतलब कि आपको नहीं है तुम नहीं, नहीं, अगर कुछ नहीं है अगर कुछ होता तो कुत्ता चिल्लाता अंदर से ऐसा ही। तुम आ जाओ यहाँ सब। ना भाई, ए बिट्टी तुम भी इधर आ जाओ। ओए क्या? इधर आओ ए मामा जाओ तक मत जा न्या रहते हैं पहले ये हमारा ये न्या रहते हैं हवा अच्छी है आपके यहाँ पे। कौन से में धरी भजन तो ताक में लगा यार निकाल ला चक्कर कुछ टूट चुका है यहाँ पे तूफान आ गया था मम्मा यहाँ पे तूफान आ गया था और का तूफान आई फूट रही है पुरानी है वो यहाँ से छत्ते टूट गया तो मैंने क्या ना एक बार तूफान से फूट गई है एक बार फूटी गई है वो नीचे क्या कैमरा आया था ए लाला चना छोड़ो ले आ गाने दूर हट जाओ। ओए पूरी तो छत ले जा रही। दपट दपट क्यों? साफ करनी पड़ेंगे सोनी है को मैंने कहां देखी नीचे है दवाई लेनी थी साफ कर लेंगे कभी तो कर लेना ना मम्मा यहाँ से दिखा दो यहाँ से दिखा दो ऐसे लिया जाता है जो अच्छा दिखे। खाना हम यहां दे यहां पे अगर इसको इस तरह पड़ा तो एक टूट जाएंगे ये कुंडा तो बन यार ना मुझे ना ए लली लंगा खाना में जिन बोतल ले चलो खाओ दे दे उसको दे दो या मेरे हाथ में फोन है ए बोतल ले कोई पकड़ ये आ जाओ। ले कर निकाल इसको तो बनाने में देखो वहाँ पे चले गए जाके हम यहाँ खड़े होंगे नीचे सेक्शन लोगे जाके। हाँ हाँ? क्या नीचे से भी बाहर द्वार पे है। भाई देखने से बालक गिर गिराने का। इधर। अब उधर नहीं जाऊँ। नहीं गिरे तो ना दे जो और सेक्शन है दीदी, जो और है खेल पलंग को अभी थोड़ा सा यहाँ पे कट करो। मच्छर छपेली में चाट कितनी बड़ी हवेली है हाँ पूरी आ रहा है चल चल अनुष्का हम जुड़वा के अंदर आ रही होती चल तू भी आ जा थोड़ा कम ही कर लेते हैं जुड़वा के आ जाइयो हेलो गाइस हवेली में ये देखिए होंगे दिखाता है यहाँ पे सब लोग लैट्रिन करा करते थे वहाँ पे बच्चे बच्चे बड़े बच्चे नहीं करते थे वो लोग तो खेतों में जाते थे छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना अगर वो उनको आए तो वहीं पे कर लेते थे ये देखिए गाइस ये देखिए एक तरह की हवेली है और देखिए यहाँ पे सब कुछ टूटा फूटा है गाइस हम हवेली में आए हम पहली बार हवेली में आए हैं पहली बार आए हवेली में ये इसमें मतलब रहा करते लोग रहा करते थे अब यहाँ पे 1 साल से कोई नहीं रहता अरे अरे यहाँ पे ये देखिए मम्मी इसमें एक खासियत चीज़ है वहाँ पे भी पहले ईंटों से छत बनाई जाती थी। आ मम्मा मम्मा इसमें एक खासियत है इसमें वो जो शीशा लगा था अभी भी जुड़ा है वहाँ पे हाँ, मट्टी का है चिपका हुआ है। ये अब कोई दे ये देखो साफ सफाई है ना सी इसे हटा दो। जूम नहीं करना है, सब बस्ता पड़ा हुआ है यहाँ पे। मम्मा अंडरग्राउंड की फोटो करे वीडियो बना इधर आओ, इधर आओ। चलो साथ में चलो। ये देखिए कितना खतरनाक है उधर तो बहुत भूत आते हैं इतने इधर मोटे मोटे खंबे हैं ये देखो यहाँ पे लाइट जला ली ये
बेसमेंट में क्या क्या रखा जाता है? इधर में गोया का के सोने के मल्ले लगू काय पापा जान घी में तेरे ये देखिए वो भीतर है ये बेसमेंट है। नहीं मंदिर बंद जैसे कर रहे हैं। हाँ ये मत करना। ठीक है सोने के एक ही कमरा है। कौन बोला था ज़्यादा कमरा? चल उसके अंदर भी सीढ़ियां बन रही हैं। नीचे कोई नहीं जाता इसमें। चली जात नहीं देखो उसके अंदर भी टट्टर कांगा जब खले गए हाँ ओ वही देखो उसके अंदर भी सीढ़ियां, उसके अंदर भी एक कमरा उधर की साइड में। देख क्या? मैं भी देखो उसके अंदर भी कमरा है। मैं देख रहा हूँ। सब नहीं सब नहीं तुम रंजो वाले को क्या मैं लेके जाऊँ? मार देंगे यहाँ। आप भी मत जाओ ना, जो हम लोग नहीं जा रहे तो नबी मार देंगे निकाल। कोई मत जाना, जाना मत दिखाओ तो जाना तो देखा ही नहीं। हमने भी नहीं खुद देखा। तुम्हें कोई चाहते तो हम खुद उस दिन चले जाते हैं। नहीं नहीं दूर बाहर गली वाला लेकर आए आमी पहले छुट्टी ना रही मेरी घर में दीवार है जो बताता है पीछे के बाद है जावे की और डालो पूरा। फिर अगर जी तो फिर ऊपर तेजी फोटो बताओ बिना के दे तो फोटो चाहिए आजा। मेरा टकरा रहा है सर। आप आ रहे ही नहीं लोग। और तो क्या करें जाके नीचे भी एक और कमरा है। हाँ हाँ वो लेकिन कुछ भी नहीं है वहाँ देखा तो। हम इसमें खड़ी है। जी पहले यहाँ ट्रैक्टर लग रहा है बाहर निकाल ले गए शायद वो कोई ले जावे जाना ले गई अच्छा ले रहे हैं कोई इतना ट्रैक्टर क्या होता है? ट्रैक्टर जो जब अरे वाह सुबह ठीक है। यहाँ पे वीडियो बना रहा है। जी बेरा ध्यान दे लाइक वहाँ पे देखो कितनी बड़ी खिड़की है। इसमें अभी रही हो? हाँ रही हो अभी। नहीं देखो वो कितनी बढ़िया बनी हुई है। छोटी सी पैर में मारने ये महल से कम नहीं होगा, यहाँ पे कोई अकेला परिवार रहे ना। दीवार से जोड़ते कभी टूट ही नहीं सकती। ये अलमारी है, ये अभी भी वैसे ही है। दीवार में ही बना दी है। काट के बना रखे हैं। दीवार का बना देखो जितना पड़ा हुआ कवर है जादू ही तारो भाई सावती लग रहा है जादू ही। इसी को कल बाबू भैया खोल रहे थे, यूं करके ये हमारी ताई लगाई थी सामने ताई तारी ने कोई चुराना ले जाएगा तुम ये इसमें मंत्र से बंधा हुआ कमरा है। ये पीछे हम बताएं ये मंत्रों से बंधा हुआ कमरा है। इसके अंदर नहीं जाना अलाउ है। जी ये मुझे तरफ लगाई नहीं थी। क्या बताओ? जब मेरे को लगाएंगे बहुत मतलब ये घर की साफ सफाई हो रही है यहाँ पे, मतलब है ये कुछ ऐसा ही है। कुछ भी नहीं है झूठ बोला। यहाँ पे खेलते हैं ये लोग। देखो ये किचन है, ये किचन है, किचन है। आजकल का चूल्हा भी होगा। 1857 की बनी हुई। चलो आजा छत पर आने। उस वाले जीने से चलो, वाला जीना अच्छा है। वो वाला जीना वहाँ से जीने से चलो, उस वाले से नहीं चलो टूट जाएंगे। चलिए गाइस आज हम लोग आपको इतनी बड़ी चीज कोई रात में लग रहा है ना, पत्थर काट के बनाया ना। वीडियो बनाने में तब देख के आई हूँ यहाँ पे नेक थोड़ी देर के लिए आई हूँ मोबाइल के जन्मदिन पे नाम पे आयो सॉरी नाम पे देख के आई ये गिर गई है मम्मा। भगवान कैसी छोड़ी है। अब तुम क्यों एकदम से आगे आगे आई जा रही हो? ओले ओले चलिए तुम पीछे आ जाओ। ठीक ये तुम मतलब पहले कर दिया हूँ खाई जाइए पहली बार से नहीं तो बचा। मैं ज्यादा मजा नहीं रहता, सीढ़ी टूट रही है। ये खड़ी क्यों हो रही हो? चलो ज्यादा वजन नहीं रखना। धीरे धीरे चलना। अरे वाह अभी लिए बैठी है हाँ वीडियो बना रहे मम्मी कितनी वैसी बाबा मां भीतर मत जाओ जरा छत्ते टूटी है तो जानते नहीं हो। मतलब क्या कुछ नहीं है। तुम नहीं नहीं हो अगर कुछ नहीं है, अगर कुछ होता तो कुत्ता चिल्लाता अंदर से। ऐसे ही देखो ये लोग खाना ला रहे हैं। तुम आ जाओ यहाँ सब। नबी ए बिट्टी तुम भी इधर आ जाओ। ओए काका इधर आओ। देखो देखो ये गिरे। ए मामा जाओ तक मत जाओ यहाँ रहते हैं हम पहले ये हमारा ये यहाँ रहते हैं हवा अच्छी आती है यहाँ पे। क्या? भीतर है यहाँ पे है। कौन से में धरी दीवार का कमरा है ना? भजन तो ताकने में रहोगे यार निकाल जाता यहाँ पे तो कुछ टूट चुका है, यहाँ पे तूफान आ गया था। मम्मा यहाँ पे तूफान आ गया था। और का तूफान है फूट नहीं है पुरानी है वो यहाँ से छत्ते टूट गई, तो मैंने क्या ना एक बार तूफान से फूट गई है, एक बार फूटी हुई है। वो नीचे क्या कमरा आया था। ए लाला चना छोड़ो ले आ गाने दूर हट जाओ। ओए पूरी तो छत चली जा रही। झपट झपट
क्यों? साफ करनी पड़ेंगे, सोनी है आपको घर में कहाँ देखी नीचे है दवाई ले लीजिए, साफ कर लेंगे तभी तो घर पे ना मम्मा, यहाँ से दिखा दो, यहाँ से दिखा दो। ऐसे लिया जाता है जो अच्छा दिखे। खाना हम यहाँ दे यहाँ पे एक टूट जाएंगे ये कुंडा तो बनेंगे यार ना वो ना ए लगी लगा खाना में जिन बोतल ले चलो खाओ दे दे उसको दे दो या मेरे हाथ में फोन है। ए बोतल ले कोई पकड़ ये आ जाओ ले चल भाई, इसको तो बनाने में देखो वहाँ पे चलेगा। खड़े होंगे नीचे सेक्शन हो गया हाँ क्या नीचे चलिए बाहर द्वार करके भाई देखने से बालक गिर गिराने का अब उधर नहीं जाओ नहीं गिर गिराना देखो जो और हम चल है जो और हम चल अभी थोड़ा सा यहाँ पे कट करो। ऊपर है, ऊपर है। यहाँ पे कोई नहीं है दोस्तों, आओ चलो। पूरा गार्डन सा बना है, पूरे गार्डन। बैठो का देखा हेलो पुरानी हवेली टूर पूरा इधर आओ लाओ आ जाओ सो आ जाओ तुम जाओ। देखो हम लोग यहाँ से अभी बाहर का व्यू लिया था, अभी अंदर का वहाँ मत खोलो किटर पिटर। देखो ये ऊंचा है थोड़ा चढ़ने में, यहाँ से एक गांव दिख रहा है, हमें लग रहा है यहाँ से गांव देखा करते थे। हम ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे। हाँ तो ये देखो, नहीं हम तुमको ले रहे हैं। क्यों? अरे वाह, यहाँ पे बालकनी के लिए अच्छी लग रही है। हाँ तुम जा, तुमको हम ले रहे हैं। यार बालकनी ए जा, उसको मत पकड़ो, उसको मत पकड़ो। जानते पुरानी चीज़ें इतनी कमज़ोर है। कांवा रखी है यहाँ पे, लोग कांवा रखी रहने दो, कुछ भी उठा रही हैं। आओ, इन लोगों को पता वीडियो अच्छे से शूट करना नहीं आता। इतनी जोर से मत कूदो आओ धीरे से उतर। मर जाएंगे फिर हम लोग। ये लैट्रिन डली है, देख के आना है। भाई हमारा पिन छूटेगा। पिन छूटेगा? कैसे पिन छुटवा रही हो? हाँ लैट्रिन मत घूमो, इधर आओ साइड से। चलो नीचे चल, हम पूरा नहीं पिंड मत छुटाओ, तुम्हारा पिंड रहने दो। हाँ पहले अच्छा था क्या? हां हाँ बैट वगैरह सब ये थे। तो और अच्छा लगता है ना। लाला मोड़ो ना जाके जन्म पे आई है, आ जा। जाके जन्म पे आई जब सब रहे थे ये सब संध्या जी के साथ ना सब यहीं पे रहते हैं। क्या हुआ? उस तरफ चले हम। नहीं अब नहीं, नीचे आ जा, गिरे हुए वहाँ से बेकार है। वॉशरूम देखो कितना छोटा सा पुरखन ने बनवाई है हवेली। ये क्या चीज़ है? बाथरूम है बड़ा छोटा सा। हमें कमरा तो भी टूटा भी नहीं है, दिखाऊं? हाँ वो कमरा सही है। वो वाला है। पूजा होती है हाँ अभी ये कुंड एकदम साफ है, सही है। जी पूरा कोई जाए जा कोई जिला ला ले जा हम जी तो कुछ किताब देखो चूड़ियां। अरे वाह। क्या हो गया? यहाँ पे नहीं, मैं वहाँ पे टंगाई थी। अरे वो चूड़ी पुरानी, ये किवड़िया बनाते हैं खाना ना सामान रखने के लिए ना। देखिए अलमारी है। कुत्ता उत्ता ना खाए। यहाँ दुनिया और प्लास्टिक की कर दी, बोतल पी पी के। अलमारी थी। मैं कितनी अच्छी आ रही है ना, ठंडा है अभी, साफ सफाई करता रेड दिन। अबे बताओ ऐसे कच्चे ऑफिस आई किसी है जब का डिब्बा चाचन की चूड़ियां, चाचन की चूड़ियां लेना नहीं तो डांटेंगे। खाना खाया लेके टूटी पड़ ये हम सब तो खबर है मौत मौत सब तो ये पूरा घर ही था ना। अब चाची तो मैं पर भी गई दोबारा बनवा लो। ये जैसे जैसे लोग छोड़ के जा रहे थे वैसे वैसे ये एक सिंगल लोगों के लिए बड़ा घर बनता जा रहा था। जब सब लोग रहते होंगे तो चाचा होती होगी। तो जब आगे सब
ये तो इन सब कमरा में रहता है, हाँ सब रहता है, लाइट वाइट सब जैसे अच्छा लगता है। चला के जन्म पे आई मैं जब आयो डोल के संदीपा जाइए बाबू आप इधर आ जाओ। ये कैसा गेट है, देखो वो इतना छोटा सा यहाँ। नीचे को है, अच्छा जीना नीचे बना मैं लो। भी ताला लग रहा है। चलो हाँ मजबूत है, कोई खाड़ लगाएगा। अरे यहाँ पे ना गन्नो है, अंदर को टूट रहा है। टूटा है, वो जेरी दीदी है क्या जेरा है? यहीं रख दिए वो, चाकी के पाट इधर ही रख दिए। नहीं यहाँ बंद है हमें। अरे वो और काम ये चाकी के पाट से जेरा है। जो ना क्या हिंता नहीं ये शराबी ले दी जामे नीचे खाना जामे शराबी गए देख कहाँ अंदर का जे बाहर की रास्ता जैसे कोई मैटर रह जाए तो यहां निकल कर जाते ओह खुफिया खुफिया। दीवार लगा दी है। तुम इधर रहो, हटो। देखो आप जा रही हो और देखो हमको नहीं जाने दे रही है। देख जेरा चाकी के पाट। आए, ये बंद है, अभी ईंटा लगा दिया। आ जाओ वहाँ मत चढ़ो, यहाँ पर भी है चल। दिखाना तो करे ना। थोड़ी सी जगह ना यहां देखो कहाँ जा रही है ओए गिर पर चलो इसे आओ। बाहर के लिए गेट बढ़िया है, बाहर के लिए लगा दो कि ये वाली ईंटें अभी वाली हैं, है ना। ये पतली वाली पुरानी है, जो ईंटें तो ये सो है कि अब भाई ऊपर बनवाए ले काम ये अट्टा बनवाए लो हमारा वो अट्टा बनवाए ये एक आध घर बनवाए दो जी बनाओ एक तक बनाओ हो मस्त है हवेली। मतलब वो लकड़ी लगी हुई है ऊपर, टूट टूट के गिर रही है। हां यही गेट है ना, यहीं से आए थे। आगे जल्दी बोल जाती है। और देखो इसके अंदर कुछ लगा है। यहाँ से आए थे, यहाँ अंधेरा कैसा हो गया है? जाम बहुत अंधेरा रहता है ना, जाम बहुत अंधेरा रहता है। इतने बड़े इतने सवारी मुझे हवेली की औरत है गर्मी में यही भी सोती एक लाइन से बिछा के। जब ठंडा रहता है निकल जाने निकल एक जगह ना रहती ऐसे लेकर कोई यहाँ सो रही है कोई यहाँ सो रही है कोई यहाँ सो रही है। बंद क्यों कर रही है? जगह बहुत अंधेरा रहता है, जब यहाँ से बाहर निकलते ना तब जी तो लगता है वहाँ पे आगे जाके लाइट लगी रहती है, पंजाब में लाइट लगी। देखो मम्मा एक के ताला लगाते ना जी हमें तो शूट है ये पुराने जमाने का था। अब पीछे तो पहले कोई मारे ना हले आओ नहीं। यही लॉक है इसका, हाँ ये लॉक इसमें घुस जाता है। कहाँ जा रहा है को पता नहीं। पूरा घुस गया, दीवार में जगह है, वहाँ घुस गया। देख के बाहर देखो कितनी मजबूत है। बिल्कुल मोटी लकड़ी का कमान है। देखो आगे पर हमारा वहाँ पे ला रही हूं चलो ये तो बनवाए दिया हां मैं लेके आया हूं। अगर कोई भी ईंट मारेगा तो वो भी टूट जाएगी, इसके लिए लगवा दिए। ये तीनों ने जब में कार वैसी बंदी रोक के रखी लोगन के तीनों ही कर हाँ, अंदर उनका सामान रखा हुआ है। ये सामान ना कर खड़े नहीं बहुत आवे पीतल का नहीं, लोहे का है। बाबा ने कहा हाँ ये अगर वो यहाँ पर देखो क्या बना है, भगवान जी की मूर्ति बनी है। पत्थर पे कढ़ाई है, अगर तो कोई नहीं बड़ी सी है। देखो ऊपर गणेश की छत है। देखो ऊपर देखो यहाँ पे। अरे यार बहुत काट काट के पत्थर बच्चे काट रहे हैं। बच्चे ना देखो आगे चित्रकला, देखो चित्रकला। मत जाएगी ज्यादा दूध अरे बहुत भारी है वो। ये कौन से समय बनी थी जी? 1857 1857 में। ले तो बेटा देख ले मत अभी तो ये हवेली जिंदा रहेगी 200 साल तक। 200 साल तक जिंदा रहेगी हवेली। नहीं नहीं हम हो जा